हेलो फ्रेंड्स, आज हम लाए हैं मैकबेरी जूनियर सिरप। इसमें लिवोसाल्बुटामॉल सल्फेट 0.5 mg, एम्ब्रोसिन हाइड्रोक्लोराइड 15 mg, रुक्सोपेनिल एस्पोनेट 50 mg होता है। ये सिरप बच्चों में बलगम वाली खांसी में दी जाने वाली सबसे बेस्ट सिरप है। डोज की बात करें, 1 से 3 साल के बच्चों के लिए 5-5 ml दिन में 3 बार, 3 से 5 साल के बच्चों के लिए 7.5 ml दिन में 3 बार, 5 से 8 वर्ष साल के बच्चों के लिए 10-10 ml दिन में 3 बार। ऐसे ही हेल्थ इंफॉर्मेशन के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद।